बार बार होंठ काटने की आदत है? ये छोटी सी दिखने वाली सूजन एक्चुअली म्यूकोसिल हो सकती है। लगातार होंठ काटने से सलाइवा ग्लैंड ब्लॉक हो जाता है, सलाइवा बाहर नहीं निकल पाता और अंदर ही जमा होकर सूजन बन जाता है। जनरली लोग इसे इग्नोर कर देते हैं या दबा देते हैं। वैसे तो ये सेल्फ सब्साइड हो जाती है, लेकिन अगर बार बार हो या लार्ज साइज में हो तो डॉक्टर से सलाह लेना जरूरी है। ऐसे हेल्थ टिप्स के लिए हमें फॉलो करें। अधिक जानकारी के लिए दंत चिकित्सा के पेंडारोल में संपर्क करें।